तो आज हमारा अंडमान ट्रैवल सीरीज़ का लास्ट डे है और हम हैवलॉक से पोर्ट ब्लेयर वापस आ चुके हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा पिछला चैप्टर पढ़ा नहीं है तो उसको जाके पढ़ लो यार, तभी तो नेक्स्ट चैप्टर पढ़ने में मज़ा आएगा। तो आखिरी दिन की शुरुआत होती है हमारी। आगे देखो भाई, तभी पता चलेगा ना यार। Good morning friends, it's 6 o'clock in the morning और मैं है यहाँ हूँ जॉगर्स पार्क में। ये है मेरी प्यारी सी मम्मी। सुबह 5:30 यार 4 बजे उठा दिया यार घूमने के लिए। अभी मैं हूँ जॉगर्स पार्क में। बहुत अच्छी लोकेशन है यहाँ की और बहुत अच्छा मौसम है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कितना वेल मेंटेन्ड पार्क है। और ये मैं आपको बताती हूँ यहाँ की स्पेशलिटी ये है कि यहाँ से जो एयरपोर्ट है वो एकदम क्लियर दिखता है, उसका रनवे प्रॉपर दिखता है। तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये देखिए प्रॉपर दिखता है रनवे, मतलब यहाँ से कितना क्लोज़ होके जाता होगा। और ये है मेरे पीछे पार्क जहाँ पे लोग जॉगिंग कर रहे हैं और हम यहाँ पे बहुत मज़े से तैयार होके आए हैं। एक्चुअली हमारी 12:30 पे फ़्लाइट थी, लेकिन दैट इज़ नाउ डिलेड बाय 2 आवर्स। तो अब हमारी फ़्लाइट है 2:25 पे। अब पता नहीं हम वापस घर कब पहुँचेंगे। सो हेलो हबी, say hi to my friends. हेलो। स्मार्ट लग रहे हो यार। ओह, तो मैं भी थोड़ा एंजॉय कर लेती हूँ सुबह का समय, फिर तो दिन हो जाएगा। बहुत ज़्यादा भूख लगी है यार। अब धक्का दे दे। थोड़ी देर बाद इस पार्क को एक्सप्लोर करने के बाद हमको लगा यार हमें भी थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर ही लेनी चाहिए, क्यों ना कुछ जॉगिंग हो जाए, कुछ एक्सरसाइज हो जाए। तो यहाँ पुनीत तो बहुत दम लगा के डोले शोले बनाने की कोशिश कर रहे थे और यहाँ मेरे मम्मी और भाई भी लगे पड़े हैं। और जो मम्मी ने मेहनत दिखाई है ना भाई साहब, मम्मी के तो आज डोले बन ही गए हैं और इतना तो मेरे से भी नहीं हो पाता। फ्लाइट 2 बार डिले हो चुकी, तो टाइम पास तो कर रहे हैं। तो अब हम जॉगर पार्क से मरीना पार्क जा रहे हैं। यार परेशान हो गए हम तो। सुबह 8 बजे का चेकआउट किया हुआ है हमने और ऐसे ही हम बंजारों की तरह पार्क में बैठे हुए हैं। जो हमारी फ़्लाइट 12:30 पे थी वो डिले हो गई 2:25 पे। अब और डिले हो गई है वो 2:50 पे। मैं दिखाती हूँ मेरे घर वाले कैसे सोए हैं। देखो 2 बार फ़्लाइट डिले हो चुकी है हमारी। लेट्स सी क्या हुआ बेबी, क्या हुआ? कुछ नहीं यार पार्क में बैठे बैठे बोर होने से तो अच्छा था कि हम एक बार फिर सेलुलर जेल घूम ले। चलो फिर। अब हम चल पड़े हैं चैटम सॉमिल की तरफ। लेकिन आप सोच रहे होंगे ये क्या चीज़ है, तो चलो आइए मैं आपको बताती हूँ कि चैटम सॉमिल है क्या आखिर। चैटम सॉमिल इज़ एशियाज़ लार्जेस्ट एंड ओल्डेस्ट सॉमिल, जिसे हम हिंदी में आरा कहते हैं, जहाँ पे लकड़ी का काम होता है। ये इस्टेब्लिश हुआ था 1883 में विद द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव टू मीट द लोकल रिक्वायरमेंट्स ऑफ द अंडमान्स फॉर द कंस्ट्रक्शनल वर्क।
This mill had also fulfilled the requirements of some major cities like New York, London, and other various cities in the colonial period. If you don't know, the wall paneling of Buckingham Palace was also served with the Paduk wood of Andamans. ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब जापानीज का कंट्रोल हुआ करता था पूरे अंडमान्स पे 1942 से 1945, दैट टाइम जापानीज एयरफोर्स ने बॉम्ब ब्लास्ट किए सॉमिल पे एंड दैट टाइम मोस्ट ऑफ द सॉमिल एरिया वाज गॉट डैमेज्ड एंड मेनी पीपल वर डाइड एंड इंजर्ड। अगर आप आज भी सॉमिल को विज़िट करें तो आपको वहाँ पे बॉम्ब के निशान दिखाई देंगे। मुझे तो इस सॉमिल को विज़िट करके बहुत मज़ा आया। यहाँ की हिस्ट्री को जानना इट इज़ वेरी इंफॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप इस प्लेस को मिस ना करें और प्लीज़ इसको विज़िट करें दोस्तों, कि आप टाइम निकालो और इस चैटम सॉमिल को ज़रूर देखने जाओ यार, बहुत आपको मज़ा आएगा। बाय बाय पोर्ट ब्लेयर, विल मिस यू, वी एंजॉयड अ लॉट। हमारी सीट 14 BCD EF है। सो फाइनली वी आर गोइंग टू दिल्ली। हमारी फ़्लाइट जो 12:30 पे थी, जो कि डिले हो गई 2:25 पे एंड देन 2:50। तो फाइनली हम फ्लाइट में बैठ चुके हैं, हम वापस जा रहे हैं और ये उड़ने वाली है। अब लेट्स सी कि हम दिल्ली पहुंच पाते हैं फाइनली या नहीं, या अभी भी बीच रास्ते में कुछ प्रॉब्लम हो गई। तो बहुत मज़ा आया यार, थैंक यू पोर्ट ब्लेयर हमें इतना ग्रीट करने के लिए। बहुत यहाँ के लोग काफ़ी अच्छे हैं, हैं। और हम टूरिस्ट प्लेस के हिसाब से खाना आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मिलेगा। काफ़ी रीजनेबल रेट से हम आपको प्रॉपर आइटनरी के साथ प्रॉपर बजट ट्रिप बना के बताएंगे। तो स्टे कनेक्टेड विद अस, डिटेल्स अपडेट करते रहेंगे। सब्सक्राइब टू दिस क्यूट चैनल एंड क्यूट पीपल। सब्सक्राइब प्लीज। Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We will make a sound out in the dark where no one sees us. The electricity between us. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're with. So finally guys, welcome to Delhi Terminal T3। अब तो हम सच में दिल्ली पहुंच गए हैं और मैं बहुत ज़्यादा ही चंपू लग रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गए यार। ऐसा लग रहा है कि जेट लैग हो गया हमें, तो मतलब इतने घंटों से हम चले आ रहे हैं। अरे आप बोल दो, मेरी मम्मी कुछ कहना चाहते हैं। दुबई एक हफ्ते के लिए काफ़ी है। हाँ बिल्कुल सही बात की है मम्मी ने। मैं आपको बता दूंगी एक हफ्ते का ट्रिप कैसे प्लान करना है अगर आना है। तो ऑलमोस्ट हर एक जगह कवर कर लिया है पोर्ट हाँ ब्लेयर का। ऑलमोस्ट एवरीथिंग। फाइनली बैक टू रियलिटी। यस, फाइनली बैक टू रियलिटी। बाय। टाटा।